संतोष देशमुख यांच्या हत्या प्रकरणाने बदनाम झालेल्या बीड जिल्ह्यात पुन्हा एकदा एक, एक धक्कादायक एक प्रकार घडला आहे परळीमध्ये पोद्दार शाळेच्या प्राचार्यांना मारहाण झाल्याचा हा प्रकार घडला आहे ही मारहाण सी सी टी व्हीमध्ये कैद झाली आहे परळीमध्ये राजस्थानी मल्टिस्टेट पतसंस्थेत फसवणूक झाल्याचा प्रकार घडला आहे मारहाण करणारे लोक याच पतसंस्थेतील ठेवीदार आहेत असा आरोप होतोय राजस्थानी मल्टिस्टेट पतसंस्थेत गैरव्यवहार प्रकरणी आरोप झालेले काही जण फरार आहेत या फरार आरोपींना पोद्दार इंग्लिश स्कूलमधून मदत केली जात असल्याचा आरोप या ठेवीदारांनी केला आहे असं सांगितलं जात आहे याच संदर्भात हे लोक इथं होते यावेळी प्राचार्य आणि ठेवीदारांमध्ये शाब्दिक चकमक झाली आणि त्यानंतर आक्रमक झालेल्या ठेवीदारांनी थेट प्राचार्यांवर हल्ला केल्याचा प्रकार घडला आहे इस व्हिडिओ के माध्यम रिक्वेस्ट है की प्लीज अगर हो सके तो दस बजे आप स्कूल प्रांगण स्कूल प्रांगण में आए सभी मैं सभी पेरेंट्स से अपील कर रहा हूँ क्योंकि जो घटनाएं हुई हैं वो असहनीय है और कि पूरी पढ़ली को बदनाम किया गया पढ़ली को नहीं पूरे पढ़ली को ही नहीं बदनाम की बदनामी हुई है बीड डिस्ट्रिक्ट की बदनामी नहीं हुई है पूरी महाराष्ट्र की बदनामी हुई है एक जब स्कूल चल रहा है उस दौरान अगर प्रिंसिपल को निकाला एक क्राउड आती है प्रिंसिपल पर अटैक करती है तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब प्रिंसिपल सुरक्षित नहीं है तो मैं अपने बच्चों को कैसे सुरक्षा प्रदान करूँगा और मैं ये कैसे अश्योरेंस आप सभी को दूँ कि मेरे बच्चे सुरक्षित रहेंगे तो इस बात को मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग आए और इसको बहुत ऊपर तक ले जाया जाए ये मैं विधानसभा और पार्लियामेंट पार्लिया लोकसभा विधानसभा तक ये बात ले जाना चाहता हूँ कि पढ़ के स्कूल में जिस तरह की घटनाएं हुई हैं यह गलत है बहुत गलत है एक हज़ार बच्चों की जिंदगी दाव पर लगी हुई है जब मैं सुरक्षित नहीं हूँ हेड होने की वजह से नौ साल से यहाँ पर हूँ पढ़ली में नाइन ईयर से हूँ जब मैं सुरक्षित नहीं हूँ तो मैं अपने बच्चों की सुरक्षा की गारंटी कैसे ले सकता हूँ तो मैं आप सभी पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने लेवल पर जो भी कर सकते हैं पढ़ली का इमेज बन, बचाने के लिए राजस्थानी मल्टी स्टेट पथ संस्थेल गैरव्यवहार गे अनेक महीनों पास है पण आता याच संदर्भात थेट शाळेच्या प्राचार्यांवर संशयातून हल्ला होत असेल तर कायदा सुव्यवस्थेचा प्रश्न पुन्हा एकदा ऐरणीवर आलाय तुम्हाला याबद्दल काय या वाटतं ते कॉमेंट बॉक्समध्ये नक्की लिहा व्हिडिओ पाहिल्याबद्दल धन्यवाद